एक बार एक वीर हाथी बद्री पहाड़ों के पास के जंगल में रहता था। एक दिन उसे एक घायल पक्षी मिला जिसका पंख टूट गया था। बद्री ने उसे अपनी सूंड में उठाया, एक झरने के पास ले गया और रोज उसके लिए पत्ते पानी लाता रहा। कुछ हफ्तों में पक्षी उड़ने लायक हो गया। उड़ते समय वह बोला, मैं हर सुबह तुम्हारे ऊपर से उड़कर धन्यवाद कहूंगा। तभी से हर सुबह एक पक्षी बद्री के ऊपर से गाता हुआ उड़ता है। बद्री मुस्कुराता है। असली दोस्ती यही होती है।